अस्सलाम वालेकुम। देखिए मैं रावस मच्छी फ्राई करने जा रही हूँ। मैंने मच्छी को धो लिया है। चलिए इसमें मसाला डाल देते हैं। 2 चम्मच लाल मिर्च, 1 चम्मच हल्दी, 1 चम्मच नमक, आधा कटा हुआ नींबू निचोड़ दिया है। लहसुन अदरक का पेस्ट डाल के मच्छी को मसाले में अच्छे से मिक्स करके आधे घंटे के लिए छोड़ दिया है। चलिए अब रोटी बना लेते हैं। इधर मैं रोटी बेल रही हूँ, इधर रोटी फूल चुकी है। अब मच्छी फ्राई कर लेते हैं। मच्छी को रवा में डाल के मैंने तेल में डाल दिया है और चिमटे से पलट दिया है। देखिए मच्छी कितनी क्रंची क्रंची फ्राई हुई है। आप लोगों को कैसा लगा मच्छी फ्राई करने का तरीका? तो कमेंट करके बताइए। अल्लाह हाफिज़।